क्या आपने बग्गी खींचने वाला पक्षी देखा है और क्या किसी पक्षी की आँख से इंसान की आँख को बदला जा सकता है? चलिए जानते हैं ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। नमस्कार। नंबर 4, शतुरमुर्ग एक ऐसा पक्षी है जो बिना पानी के भी कई दिन तक सर्वाइव कर सकता है क्योंकि यह अपने भोजन से ही पानी प्राप्त कर लेता है। नंबर 3, नर और मादा शतुरमुर्ग को आप उनके रंग से पहचान सकते हैं। जैसे मेल ऑस्ट्रिच के पंख काले और पूंछ सफ़ेद रंग की होती है, जबकि फीमेल ऑस्ट्रिच के पंख स्लेटी भूरे रंग या सफ़ेद रंग के होते हैं। नंबर 2, शतुरमुर्ग एक ऐसा पक्षी है जिसकी आंखों की कॉर्निया को इंसान के आंखों की कॉर्निया से बदला जा सकता है। वाह क्या बात है। नंबर 1, ऑस्ट्रिच ही वह पक्षी है जो बहुत सालों पहले बग्गी खींचने का काम करता था जब गाड़ियों का प्रचलन बहुत कम था। ऐसे पक्षियों से जुड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।